आपके पास सिलाई मशीन है और आप सिलाई मशीनों की आवाज़ों से बहुत परेशान है, जिसे देखें ये मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है, देख सकते हैं आप, फिर भी चल रही है, कितनी आवाज़ कर रही है। अब आप चाह रहे हैं आवाज़ का मुझे, देखिए मैं आपको आवाज़ के लिहाज से नुक्स बता देता हूँ कहाँ से आता है और आपने किस तरह से सॉल्व करना है। देखिए मशीन आपने ऊपर करी और अब ये देखें, ये जब इस्तेमाल होती है ना, ये पुर्जे हो जाते हैं लूज, ये देख सकते हैं आप, दिख रहा है आपको, ये पार्ट्स हो गए लूज। इसके जो नट है इसको आपने कर देना है इधर से टाइट, ओवर टाइट नहीं करना, नॉर्मल टाइट करना है, इतना टाइट करना है कि ये वर्किंग में आ जाए। और इसको आपने, इस नट को, इस वाले को आपने बेहतरीन अंदाज में, ये देखिए, इसको आपने बिल्कुल टाइट कर देना है, ये देखिए इसको आपने टाइट कर दिया। और अब आप देखिएगा आपकी मशीन जो है ये बेआवाज़ हो गई, बिल्कुल सुन चल रही है, जो आवाज़ का मसला था वो सॉल्व हो चुका है। ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे आईडी को फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल इन्फॉर्मेटिव व्लॉग्स बाय उमर को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इंटरेस्टिंग व्लॉग्स आपको मिल सके।